आज फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि जैसे कि फ्रेंड्स यदि किसी के को रिकॉर्डिंग कर रहा है, जैसे कि हमारे लैपटॉप के पीसी को हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उस टाइम यदि फ्रेंड्स जब हम कोई रिकॉर्डर लिया है और हम उस रिकॉर्डर के थ्रू हम वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो हमारे वहाँ पर क्या होती है फ्रेंड्स, प्रॉब्लम आती है, ये आती है कि उसमें नॉइज़, एक्स्ट्रा नॉइज़ है, जो सुरसुराहट की आवाज़ है वो ज़्यादा आती है फ्रेंड्स। उसकी वजह से हमारा जो ऑडियो का है वो काफ़ी ख़राब हो जाता है और ऑडियो की जो क्वालिटी है वो एकदम बेटर कंडीशन में नहीं आती है। तो उसको आज फिक्स करने के लिए मैं आपको एक फ्रेंड्स दो ट्रिक बताऊंगा, वो आप ज़रूर करना। हो सके उसमें से 90 to 80% आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो रिमूव हो जाए। तो फ्रेंड्स हम आज क्या करेंगे, कंट्रोल पैनल पे चलेंगे और कंट्रोल पैनल पे जा करके फ्रेंड्स ये हमारी कंप्लीट स्क्रीन खुल जाएगी। किसी के क्या होता है कि फ्रेंड्स ये इस हिसाब से खुलता है, तो आप जा करके और उसको कैटेगरी में ओके आ जाना। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हार्डवेयर एंड साउंड आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड इसमें हमारे को साउंड मिलेगा और साउंड पे हमारे को आकर के क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे पहले तो हमारे को एडजस्ट सिस्टम वॉल्यूम, यदि किसी की कम है तो यहाँ से ज़्यादा कर लेना, कम ज़्यादा है तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हो। ये सिस्टम की आवाज़ जो जिसको आप सुनना है, जो आपको स्पीकर के थ्रू आपको उसको लिसन करना है। और एक ये आ गया फ्रेंड्स जो है सिस्टम ऑडियो डिवाइसेस, इस पर हम जैसे क्लिक करेंगे तो ये तो हमारी स्पीकर की, और रिकॉर्डिंग का एक दूसरा आ रहा है फ्रेंड्स, प्लेबैक के बाद में रिकॉर्डिंग, इस पर आके डबल क्लिक करना है और यहाँ पे आके लिसन, इसको नहीं छेड़ना है फ्रेंड्स। यहाँ पे आकर के हमारे आपका शायद मेरे हिसाब से माइक्रोफोन का आवाज़ है जो 100 कर देना फ्रेंड्स। और माइक्रो जो फोन का बूस्ट है वो आपको फ्रेंड्स या तो मेरे हिसाब से यहाँ पे 10 dB मिलेगा या फिर 20 dB मिलेगा, तो आप उसको 0 कर देना, 0 dB कर देना, मतलब उसको माउस से उसको स्क्रॉल करके और यहाँ से ले आना है और उसको 0 dB कर देना फ्रेंड्स, ठीक है। तो 0 dB होते ही वो आपकी जो आवाज़ का जो एक्स्ट्रा नॉइज़ है वो लगभग 50% क्लियर हो जाएगी। और उसके बाद में हम क्या एनहांसमेंट में आएंगे, तो फ्रेंड्स जो मैंने यहाँ पे तीनों नॉइज़, सुप्रेशन, इको कलेक्शन और मोनो माइक्रोफोन, ये तीनों को मैंने चेक मार्क कर रखा है। तो फ्रेंड्स आप भी, मुझे पता है आपका जो ये हो सकता है ये अनचेक्ड हो, तो आप उसको चेक जरूर कर लीजिए। इसको चेक करके और यहाँ से ओके का जो बटन है उसको फ्रेंड्स यहाँ से अप्लाई करके, और ओके का बटन है उसको ओके कर देना। क्यों? क्योंकि ये तो जो मेरी सेटिंग है वो तो एडजस्ट करा हुआ। तो फ्रेंड आपको मैं बता रहा हूँ, मतलब 80 to 90% आपकी जो एक्स्ट्रा नॉइज़ है वो रिमूव हो जाएगी फ्रेंड्स। और फिर भी यदि तुम्हारे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो मेरे को कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिए। और फ्रेंड्स इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को फ्रेंड्स। आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो हमेशा लाता रहूँगा और मैं आपका वीर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो फ्रेंड्स।